દર્શક મિત્રો ફરી હાજર છું નવા સમાચારો સાથે હું શ્રી ત્રિવેદી નામ છું સૌરાષ્ટ્રની અસ્મિતા ન્યૂઝ ચેનલ દિયોદર વિશ્વાસ મલ્ટી હોસ્પિટલમાં સગર્ભા પીડિત મહિલાના પરિવારજનો સાથે તોછડાઈ ભર્યું વર્તન કર્યું હતું દિયોદર વિશ્વાસ મલ્ટી હોસ્પિટલના ડોક્ટર સામે પીડિત મહિલાની માતાએ આરોગ્ય વિભાગની અધિકારી દિયોદર તેમજ સરકારી તંત્રને લેખિત રજૂઆત કરી વિશ્વાસ મલ્ટી હોસ્પિટલના ડોક્ટર રોહિત નાડોદાએ સારવાર દરમિયાન કચાશ રાખી હોવાથી પીડિત મહિલાના પરિવારજનોનો આક્ષેપ કરી રહ્યા છે ડૉક્ટર રોહિત નાડોદા દ્વારા આ પીડિત મહિલાના સાસુ પર ચોરીના પણ આક્ષેપ કરવામાં આવ્યા હોવાનું જાણવા મળ્યું છે પીડિત મહિલા કુંવરબેનના સાસુ જણાવી રહ્યા છે કે ડૉક્ટર રોહિત નાડોદાએ આ મામલો દાબવા પીડિતાના સાસુ પર ચોરીનો આક્ષેપો કરતા મામલો પેચીતો બન્યો છે પીડિત મહિલાના સાસુના જણાવ્યા અનુસાર મેં વિશ્વાસ મલ્ટી હોસ્પિટલમાં ક્યારે ચોરી કરી હતી તે ડૉક્ટર સાબિત કરે એ વાતને લઈ મીડિયા સામે બળાપો ઠાલવ્યો હતો અને દિયોદર પોલીસ તેમજ ન્યાયતંત્રને ડોક્ટર સામે કાયદેસરની કાર્યવાહી કરે તેવી માંગ કરી છે રિપોર્ટર આર એચ સુમરા દિયોદર બનાસકાંઠા વધુ સમાચારો માટે જોતા રહું સૌરાષ્ટ્રની અસ્મિતા ન્યૂઝ ચેનલ બોલો નામ ખાન પઠાણી મેં સમય છે विश्वास हॉस्पिटल में डॉक्टर रोहित नड़ोता के पास उसने हमारी बहू की बहुत हालत ख़राब कर दी है और कोई इलाज नहीं करेंगे ऐसे करके बुलाए और तो हमारी समझन की और हमारी बहुत बड़ी बेजती करके हमको धक्का मारकर हॉस्पिटल से बाहर निकाला है और उनको छोड़ो मेरे मैं तो गांधीधाम से आई हूँ पंद्रह दिन से यहाँ पे हूँ और मेरे पे बहुत बड़ा चोरी का इल्जाम लगा दिया है कि हमारे यहाँ पाँच साल से ड्यूटी कर रहे थे और हमारी दवाइयों की घेरा फ्री कर रहे थे इसलिए हमको बहुत शर्म की बात है झुकना पड़ता है और अभी यहाँ खड़े हैं तो इतना प्रॉब्लम हो रहा है कि क्या हो क्या हो जाएगा समझ में नहीं आ रहा है इतना हमारे पे बहुत बड़ा चोरी का इल्ज़ाम लगाया है इसलिए हम अभी वहाँ से पुलिस होके आएँ न्याय के लिए के इसके लिए पुलिस सरकार कुछ भी कुछ ना कुछ कड़क कायदा कड़क पगला ले हमारी बहू को हमारी पोती को न्याय दिलाए और मेरे पे जो चोरी का इल्ज़ाम लिया है इसके लिए

વર્તન બરાબર કર્યું અમને ના કીધું અને એ પછી હું ઘરે ઘરે આવી આવીને મારે જે હોસ્પિટલમાં આરોગ્ય ખાતામાં પોલીસ સ્ટેશનમાં બધે અરજીઓ આપી છે એ પછી મારે શું આગળ કરવું ના કરવું અને શું પોલીસ સ્ટેશનમાં કઈ થયું કે ના થયું હું આ તપાસ કરવા જવાની છું અને બને તો મારે ફરિયાદ પણ આજ કરવાની છે અને ફરિયાદ કરવા પણ જવાની मैं ये कहना चाहूंगी कि मैं गांधी धाम की वतनी हूँ लास्ट पंद्रह दिन से मैं यहाँ पे हूँ धीरे उधर में और बहू के लिए डिलीवरी के लिए उधर गए डॉक्टर का बहुत ही कुछ भी डॉक्टर नर्स कुछ भी ध्यान हॉस्पिटल में कोई तरीके का ध्यान देते नहीं है हमने उनको आईना दिखाना चाहा इन लोगों ने हमारे पे इल्जाम लगा दिया और सबसे बड़ा इल्जाम मेरे पे लगाया चोरी का उन्होंने ऐसे बोला कि लड़की की सास मेरे यहाँ हॉस्पिटल में काम करती थी पांच साल से दवा की हेरा फेरा करती थी चोरी करती थी मैं पंद्रह दिन से यहाँ कुछ ऐसा दे, में कोई ऐसी जगह मैंने देखी थी तो मैं वो उसके हॉस्पिटल में मैं चोरी कैसे करूंगी अब मेरे को मेरे इज्जत का दावा भरना है उनको जवाब देना पड़ेगा डॉक्टर रोहित नरोदा को मेरे सामने आना पड़ेगा जवाब देना पड़ेगा कि मैंने उनके हॉस्पिटल में कब नौकरी किया और कब इनकी दवाई की चोरी किया मेरे को ये सब चीज का जवाब उनको देना पड़ेगा और सबसे पहले मोदी जी का जो कार्ड बनाया है आयुष्मान कार्ड उसको भी उसने बदनाम किया है बोला मेरे को खाली पैंतीस सौ मिला है पैंतीस सौ में मैं हमारे स्टाफ को पैसा दूं या मैं मैं खुद खाऊं इसलिए करके हम कोई भी डॉक्टर आयुष्मान कार्ड में कभी भी इलाज नहीं करेंगे इलाज होगा ही नहीं नर्स ही करेंगे और नर्सों का ही आपको सुनना पड़ेगा और नर्सें बिल्कुल हॉस्पिटल में ध्यान नहीं दे रही हंसी मजाक खाना पीना ओपीडी रूम में खाना खाना खाते नाश्ता करते जब बच्चा जन्म आता है बच्चे का जन्म होता है तब उसका वो लोग वीडियो बनाते हैं लड़की का पूरा शरीर खराब करते हैं मैं दियोदर गांव और दियोदर आ दियोदर के आसपास गांव वालों को बोलना चाहूंगी कि मेहरबानी करके अपनी बहू बेटी को अगर बचाना चाहते हो उसका उसको देखना चाहते हो उनके होने वाले बच्चों को बचाना चाहते हो तो कभी भी विश्वास हॉस्पिटल में डॉक्टर रोहित नरोदा से कभी भी इलाज मत करवाना उन्होंने बहुत बड़ा और ऊपर से बहुत बड़ी बात इन्होंने यह कह दी कि मैं मेरे पास, मेरे पास पे आप केस करना हो तो कर सकते हो मैं किसी कानून से डरता नहीं हूँ मतलब उस डॉक्टर रोहित नरोजा को नहीं किसी पब्लिक का भय है नई मीडिया का भय है नई किसी का मतलब कानून का भय है नई सरकार का भय है इसलिए इतना कहना चाहूंगी कि जो भी अगर वो हॉस्पिटल में जाता है तो समझ लो आप, आपकी बहु बेटी का सत्यानाश होगा कभी भी वहाँ भेजना मत बराबर और सब लोग ये सरकार को इतना बोलना चाहूंगी कि सरकार को कुछ कड़क पगला लेके डॉक्टर रोहित नरोदा को हॉस्पिटल से बाहर निकालना पड़ेगा और मेरे को मेरी इज्जत का जवाब देना पड़ेगा मैं अभी पुलिस चौकी जाके अपने तरीके से फरियाद करूंगी कि उसने मेरे पे एग्जाम क्यों लगाए नहीं ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है की मेरे पे चोरी का एग्जाम लगाए मेरे को मरने मरने का दिन आ गया है इसलिए उसको बोलो की मेरा सामना करे पीछे से क्या बात करता है मेरे सामने आके बात करे मेरे सामने बैठ के जवाब दे की क्या उसका चोरी किया है बस यही